प्रॉफिट इस बहन का नाम हरजीत है और ये चक शरीफ के रहने वाले हैं। इनकी गवाही ये है कि थर्सडे को अचानक इनकी आवाज़ बंद हो गई, जिस वजह से बहन और इनका परिवार बहुत परेशान हो गया था। प्रॉफिट जी फिर इस बहन ने भगवान प्रेयर टावर पर प्रेयर करवाई। प्रेयर टीम ने इनको अनॉइंटिंग ऑयल अप्लाई करने को कहा। प्रॉफिट जी कुछ देर में इसकी आवाज़ वापस आ गई। अब ये बहन बिल्कुल ठीक है। इस गवाही के लिए प्रभु और आपका धन्यवाद करते हैं। सुनदा यीशु दुआवा। ऐसा क्या हो गया जैसे आपकी आवाज मेरे ना माड़ी जी खड़खड़ी जी शरीर तो तो खांसी नहीं जा रही है। एक यकदम मेरा गला बंद हो गया और आवाज नहीं निकली। आवाज नहीं आंदी ते मैं अपने आप से कहंदी मैं नहीं बचना। मेरे बच्चे की बड़ी टेंशन ही, मैं बड़ा रोई जाई, मेरे अथरू आई जान, आवाज नहीं निकलती। बच्चों की चिंता थी, क्या चिंता थी बच्चों की? बच्चों को तीन चाहे भी कोई काम कार है नहीं, छोटे ही अजे ते मैं भी कल नूं इदां मैं हो गई ते मेरे बच्चे कहने सामने बहुत परेशानी हुई। मेरे घर वाले ने मैनूं लैके डॉक्टर को गए, पहला प्रे कराई, फिर सिस्टर को दवा कराई। उन्होंने कहा भी थोड़ा मसा कितना तेल लाया वो लगाओ, जल पीओ, ठीक हो। 10 मिनट बाद मेरी आवाज आ गई। लखा सिफता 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 सिफता।